दादी अपनी बुलेट में पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भरवा रही थीं। तभी अचानक एक भारी लोड वाला ट्रक बेकाबू होकर हाईवे पर इधर उधर लुढ़कते हुए जा रहा होता है। दादी अपनी बुलेट स्टार्ट करती हैं और ट्रक का पीछा करने लगती हैं। ट्रक तेजी से डगमगाते हुए पहाड़ी रास्ते की तरफ चल जाता है। दादी स्पीड बढ़ाकर ट्रक के बिल्कुल पास पहुंचती हैं और चलती बाइक से उछलकर दरवाजे को पकड़ लेती हैं। दादी ट्रक में चढ़ जाती हैं और ट्रक संभालने लगती हैं। ट्रक खाई में गिरने ही वाला होता है कि दादी पूरी ताकत से स्टीयरिंग घुमाती हैं और ब्रेक पर जोर लगाती हैं। ट्रक धीरे धीरे रुक जाता है और एक बड़ा हादसा होने से बच जाता है। लेकिन दादी की इतनी बहादुरी के बाद भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।